तो आज के हम इस वीडियो में देखेंगे कि टेम्परेचर स्विच को और सेंसर को कैसे इनेबल और डिसेबल करते हैं। अब एक साइड पे क्या होता है, अगर बाय चांस हमारा सेंसर ख़राब हो गया है तो वो टाइम पे वो इसका हाई टेम्परेचर का और जो अलार्म है वो आने लगता है और हम इंजन को रन नहीं कर सकते हैं। ऐसे सिचुएशन में हमारे पास एक ऑप्शन है कि हम टेम्परेचर को स्विच को थोड़ा इनेबल और डिसेबल करके चला सकें ना, स्विच को सेंसर को। तो उसको इनेबल डिसेबल करने के लिए सबसे पहले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के लिए डाउन बटन को करेंगे लॉन्ग प्रेस। हाँ, लॉन्ग प्रेस। अब मांगेगा पासवर्ड। पासवर्ड को एंटर करने के लिए हमारा पासवर्ड है 2020। तो 2020 करने के लिए स्टार्ट बटन को प्रेस करेंगे नंबर्स को बढ़ाने के लिए, और स्टॉप को करेंगे पॉइंटर को मूव करने के लिए। पॉइंटर मूव हो गया। हाँ, अब हो गया हमारा 2020। अब उसमें इंटर करने के लिए प्रेस करेंगे ऑटो मैनुअल स्विच। अब हम आ गए सेटअप मेन्यू के अंदर और यहाँ पे इंजन का ऑप्शन दिख रहा है, तो हम लोग इंजन के अंदर जाएंगे और करेंगे 1 बाय 1 स्क्रॉल। स्क्रॉल करते जाएंगे, लास्ट में अब मिल जाएगा LLOP इंजन टेम्परेचर सेंसर टाइप। हाँ, इंजन टेम्परेचर सेंसर टाइप को कर देंगे। अगर इनेबल है तो उसको कर देंगे डिसेबल, और जब हमारा नया सेंसर आ जाएगा इंस्टॉल कर देंगे और टाइम पे फिर से हम इसको इनेबल करके प्रॉपर तरीके से रन करेंगे। तो फिलहाल हम करते हैं इसको डिसेबल। डिसेबल करने के लिए स्टार्ट को प्रेस करेंगे। अब ये हो गया डिसेबल, और आगे जाने के लिए प्रेस करते हैं अप डाउन। अभी ये जो है ना, ये ग्राफ है एक्चुअली, जो है ना अलग अलग इंजन पे अलग अलग ग्राफ सेट करने का रहता है, तो इसको छोड़ देना है, कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी इसको डिसेबल कर दिया है। तो अब इसका इंजन टेम्परेचर अलार्म को भी कर देते हैं डिसेबल। डिसेबल करने के लिए अभी अंडरलाइन 1 पे है, तो इसको स्टॉप प्रेस करेंगे और अंडरलाइन को यहाँ पे लाएंगे। तो अभी देखिए इनेबल है, अभी इसको प्रेस करेंगे तो इनेबल पे क्रॉस हो गया, मतलब ये डिसेबल है। और आगे जाएंगे और इंजन टेम्परेचर वार्निंग को भी कर देंगे डिसेबल अगर इनेबल रहेगा तो। अभी पॉइंटर है 1 पे, उसको मूव करेंगे स्टॉप को दबाकर, और हमारे पॉइंटर आ गया लास्ट में। अब इसको कर देंगे डिसेबल। अब हो गया ये डिसेबल। और आगे जाएंगे सेटिंग, अप को प्रेस करके टेम्परेचर ओपन बाईपास, इसको छोड़ देना है, कुछ भी नहीं करना है। टेम्परेचर सेंसर टाइप 1 अगर इनेबल है तो उसको कर सकते हैं यहाँ से डिसेबल। टेम्परेचर अलार्म इसको भी कर देंगे डिसेबल। इनेबल है, डिसेबल हो गया। और आगे जाएंगे टेम्परेचर वार्निंग को भी कर देंगे डिसेबल। हो गया डिसेबल। उतना ही। अब हो गया हमारा सेटिंग कंप्लीट। सभी टेम्परेचर से रिलेटेड जितने भी अलार्म थे और वार्निंग था वो डिसेबल हो गया। अब सेटिंग से बाहर आने के लिए प्रेस करेंगे ऑटो मैनुअल स्विच। वहाँ गए इंजन के ऊपर, और इंजन यहाँ से सेटअप मेन्यू से बाहर निकलने के लिए लॉन्ग प्रेस करेंगे डाउन की को। अभी लॉन्ग प्रेस करके रखें डाउन बटन को। आ गए हम सेटिंग से बाहर। अब हो गया हमारा सेटिंग कंप्लीट।